देखिए हम लोग ये ओह। पीछे का सीन दिखाइए थोड़ा अभिषेक सर। Oh yes. What a scenario. ये गोवा वाली बीच पे How है। sir? You can't expect I how just much never have full of expect entertainment here. this kind of Areas joyness. और lake, river. यहाँ पे कुछ कुछ अच्छा फील हो रहा है ना आज सर, मज़ा आ रहा है। वो हमारे आप कभी भी नदी किनारे जाओ तो इस तरीके का पोजीशन लेके आप ज़रूर बैठ सकते हो, आपको अच्छा फील होगा। आपको करना क्या है, और हम गर्दन लोग आप देखो, float कर पोजीशन रहे देख लो मेरा, गर्दन तक पानी में डुबो देना है और माय गॉड काफी महसूस करना है आपको। ये काफी प्लेजर यस, इट्स टू मच प्लेजरस। Yes. ओह माय गॉड ये क्या हुआ? ओह माय गॉड अरे आसिफ सर कहाँ जा रहे हो? ओह माय गॉड मुझे छोड़कर मत जाओ, वो कुछ आ रहा है उधर से आसिफ सर। ओह माय गॉड ये लग रहा है वो मगरमच्छ है ना। यस, आइए हमें भागना चाहिए। हाँ ठीक है भाई, मिलते हैं फिर, मगरमच्छ आ रहा है उधर से, बाय। तेजी से